आज मैं बना रही हूँ विंटर के लिए स्पेशल चाय मसाला। इसके लिए हरी इलायची, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, बड़ी इलायची के दाने, सौंफ को 3 से 4 मिनट तक लो फ्लेम में रोस्ट कर लेंगे। लास्ट में ऐड करेंगे सोंठ पाउडर और जायफल पाउडर। इसे भी अच्छे से मिक्स करके और पूरी तरह से ठंडा करके सारी चीज़ों को अच्छे से पीस लेंगे, इसका पाउडर बना लेंगे। इस पाउडर को आप महीनों तक स्टोर करके यूज़ कर सकते हो। मसाला चाय बनाने के लिए 1 कप पानी में 2 चम्मच चाय पत्ती और थोड़ा अदरक डालकर उबालने के बाद 1 कप दूध ऐड करेंगे और चाय को अच्छी तरह से 3 से 4 मिनट तक उबलने देंगे। चाय बनने के बाद ही इसमें थोड़ा सा चाय मसाला ऐड करेंगे एकदम लास्ट में और एक उबाल आने के बाद चाय को सर्व कर लेंगे। इस मसाले की तासीर काफ़ी गर्म होती है, तो सर्दी, खांसी, जुकाम में बच्चों या फिर बड़ों को भी थोड़े से मसाले के साथ शहद मिक्स करके आप इसे दे सकते हो। ये बहुत फ़ायदेमंद होता है।